औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वफ़ियत के साथ होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त शुएब खालिद बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साहिवाल बकरा टीवी। तो माशाल्लाह दोस्तों, खिदमत में एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। तो आज की जौन सी वीडियो है ये भी शफ़क़त भाई की वीडियो है। तो शफ़क़त भाई का अल्हम्दुलिल्लाह पहले वाला जो माल था वो सेल हो गया है। तो शफ़क़त भाई नए पीस लेकर आए हैं माशाल्लाह, क्वालिटी प्योरिटी और ब्यूटी है दोस्तों के सामने है माशाल्लाह। तो शफ़क़त भाई से इनका रेट अपडेट लेंगे। तो दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह ताला बहुत मज़ा आएगा। रेट मुनासिब होगा, पहले जोड़ी जोड़ी का रेट होगा इंशाल्लाह, जो लास्ट पे है ना पहले की तरह इस बार भी इंशाल्लाह ताला बिल्कुल मुनासिब और माकूल पैकेज होगा। तो जो मेरे चैनल पे नए आ रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल साहिवाल बकरा टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी के बटन को दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शेख भाई की हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शफ़क़त भाई तुसी सुनाओ, ठीक हो? खैरियत है? तबीयत ठीक है? बच्चे ठीक हैं? बिल्कुल। अच्छा शफ़क़त भाई, कितने जानवर ने टोटल? 18 जानवर टोटल है। टोटल 18 जानवर हैं। हाँ जी। नार कितने, मादियाँ कितनी हैं? 8 नार हैं ते 10 मादियां हैं। 8 नार ते 10 मादियाँ। हाँ जी। 10 फीमेल हैं और जो 8 हैं वो मेल हैं। तो शफ़क़त भाई हमें जोड़ी जोड़ी का रेट देना है, ठीक है, अपडेट देनी है, उसके बाद जो है ना टोटल लाट का पैकेज देना है। बिल्कुल पैकेज बिल्कुल मुनासिब और माकूल देना है। मुनासिब रेट होएगा इंशाल्लाह। पहले वाली लाट सेल हो गई सी, उसे दिन ही सेल हो गई। सही सेल हुई है, सही रेट से सेल हुई है। सही हो गई, जेड़ा आपा रेट दिता सी ना उसे रेट ही सेल। अच्छा दोस्त इतने आके लाए गए ने कि कार्गो करवाए ने की सीन है? आके आप भाई लेके गए, आप आके तसल्ली नाल चेक करके लाए गए ने। दोस्त खुश होए सी, भाई खुश होए सी जेड़े लैन आए सी। अच्छा शफ़क़त भाई अपना मोबाइल नंबर दस दे। 0311 0311 69 62 101 0311 69 101। शफ़क़त भाई का कॉल व्हाट्सअप नंबर है। बाकी लोकेशन शफ़क़त भाई दी सेम ही, आरे वाला रोड 101 9 साहिवाल। जिस भाई ने आके ख़रीदे ना शफ़क़त भाई के पास आके तसल्ली से चेक करके परचेज़ कर सकते हैं। और जिस भाई ने कार्गो करवाने हो तो शफ़क़त भाई पूरे पाकिस्तान में कार्गो करवाते हैं। तो शफ़क़त भाई हमें जोड़ी जोड़ी करके दिखाएं, उसके बाद जो है ना लाट का पैकेज देना है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लाट है, क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है। तो जोड़ी जोड़ी का रेट देते हैं, उसके बाद जो है ना इंशाल्लाह लाट का पैकेज होगा। जी शफ़क़त भाई, नार मादी है नंबर 1 पे जोड़ी है, एक नर है एक मादी है, ठीक है। ये ब्लैक डिब्बे में जो आपको नज़र आ रहा है ये वाला जो है ना मेल है, चेक कर सकते हैं। और ये जो फुल ब्लैक में है, माथे पे वाइट डॉट है, ये मेल फीमेल है। शफ़क़त भाई क्या क्या एज है दोनों की? जोड़े की उम्र की है? ये 4 तो 5 महीने दे विच। 4 तो 5 महीने देने, यानी कि 4 4.5 5 महीने देने। अच्छा शफ़क़त भाई इन्हों की प्राइस की कर रहे हैं? 60,000 रुपये मुनासिब रेट देना है, ज्यादा रेट नहीं करना। मुनासिब रेट होएगा शुएब भाई। 60,000 रुपये ज्यादा रेट जानवर चेक कर लो। जानवर में चेक कर रहे हैं, ज्यादा रेट है। 5 महीने ने उम्र है तो रेट शुएब भाई 55,000 कर लो। फाइनल गल कर, बिल्कुल आखिरी 52,000 शुएब बिल्कुल वो गल कर के तो घट मैं रुपया ही नहीं करना। पूरा 50 है शुएब भाई। शफ़क़त भाई अपने बारे चल। अच्छा काल ते कितनी प्यार मोहब्बत हो जाए? हो जाएगी कितनी? 500,000 दी कार लवा कर दे, फाइनल कर दे। 49,000 इन्हां दा कार लवांगे। जानवर चेक 49,000 रुपये दी हो चला इन्हों 49,000 रुपये की जोड़ी हो जाएगी। 5 महीने उम्र है, एक नर है एक मादी। माशाल्लाह क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है। अच्छा शफ़क़त भाई नंबर 2 पे जोड़ी आ गई है, तो एक नागरे डिब्बे में है माशाल्लाह और दूसरी जो है फुल नागरे में है, ठीक है। तो शफ़क़त भाई इनकी उम्र क्या क्या है? ये 4 तो 5 महीने के जानवर है। ये भी 4.5 5 महीने की एज है, ठीक है। तो शफ़क़त भाई ये इनका क्या डिमांड? फाइनल बात करनी है आखिरी? फाइनल पूरा 55,000 रुपये। नहीं फाइनल गल करनी शफ़क़त जानवर भाई। बड़े हैं, जानवर माशाल्लाह 5 महीने देने बिल्कुल जायज़ है। हाँ जी। लेकिन रेट मोहब्बत लकार चलो पूरा 52 कर नहीं शफ़क़त भाई फाइनल गल कर इस तू घट मैं रुपये नहीं करना। 50,000 रुपये जानवर चेक कर। शफ़क़त भाई काल ते बिल्कुल करांगे भाई। कितनी करांगे? 1,000-1,500 फाइनल कर दे छाड़ दिया कहीं तू घाट में रुपये नहीं। 48,000 हो जाएगा, ठीक है। चला इन्होंने चला नार मादी है माशाल्लाह। ये नागरे में आपको नज़र आ रही है, ये फीमेल है और नागरे डिब्बे में जो है वो नर है। चीज़ें चेक कर लें, क्वालिटी चेक कर लें। अगली जोड़ी लाया। अच्छा शफ़क़त भाई नंबर 3 पे जोड़ी आ गई है, ठीक है। ये भी नर मादी जोड़ है, ये चेक कर लें। ये अपना नर है, ठीक है, मेल है और ये वाली मादी है। माशाल्लाह दोनों बहुत खूबसूरत हैं, बेहतरीन क्वालिटी में है। अच्छा शफ़क़त भाई इनकी एज क्या है?
ये 4 साढ़े 4 महीने दे 4 से 4.5 यानी कि 4.5 माह के हैं। शफकत भाई अभी इनका क्या फाइनल रेट है? फाइनल 55,000 रुपए। नहीं ज्यादा है जानवर शफकत भाई 4.5 महीने पहले ले तो छोटे ने छोटे क्वालिटी देख चेक कर। क्वालिटी माशाल्लाह मैंने पहले ही बता दिया, क्वालिटी माशाल्लाह खूबसूरत है, क्वालिटी प्योरिटी सामने दोस्तों के सामने है, देख रहे हैं। रेट फाइनल बताएं। फाइनल रेट 52,000 नहीं ज्यादा आखिरी गल कर पूरा इन्हां दे 50 शफकत भाई बिल्कुल फाइनल कर दे। फाइनल हाँ 48,000 बिल्कुल आखिरी कर दे शफकत भाई। पूरा 45,000 उम्र छोटी है, चेक कर 45,000 के हो जाएंगे माशाल्लाह। ये क्वालिटी प्योरिटी बिल्कुल दोस्तों के तो सामने काफी चलाएं इनको माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत जानवर है। 45,000 इनका हो जाएगा। शफकत भाई नंबर 4 पे जोड़ी है। नंबर 4 पे ये भी नर मादी है। ये ब्लैक में जो है वो आपको नर नज़र आ रहा है और जो ब्लैक चीने में वो आपको मादी नज़र आ रही है। शफकत भाई दोनों की क्या एज है? ये 4 to 4.5 महीने दे। ये भी 4 4.5 माह के हैं, 4.5 माह जानवर चेक कर क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है। अच्छा शफकत भाई जोड़ी की क्या डिमांड कर रहे हैं? ये जोड़ी तो 55,000। अच्छा शफकत भाई जिस भाई ने जिस जोड़ी का डिटेल मांगनी है उसको व्हाट्सएप पे हर बकरे की अलग अलग वीडियो बिल्कुल डिटेल जिस तरह वो मांगे उस तरह बना कर देनी है। रेट होएगा इंशाल्लाह। ठीक है। और शफकत भाई जो डिटेल मांगे वो सही तरह बना के देनी है, ठीक है? बिल्कुल। अच्छा फाइनल क्या रेट हो जाएगा जोड़ी का? फाइनल हाँ जी 55,000 रुपए। ज्यादा है शफकत जानवर भाई, चंगे है ना, जानवर माशाल्लाह अच्छे है। बिल्कुल ठीक बात है आपकी, लेकिन फाइनल बात करें। फाइनल 52 कर लो आखिरी चलो पूरा 50 लास्ट बिल्कुल लास्ट 49,000 कर। शफकत भाई वो गल कर दे कहीं तो घाट मैं रुपया ही नहीं करना। 48,000 शेब भाई 48,000 जानवर चेक कर 48,000 हो जाएगा, ठीक है जी। शफकत भाई नंबर 5 पे जोड़ी है, नंबर 6 पे? नंबर 5 पे ब्लैक चीने में नर है, ठीक है, और ब्लैक डिब्बन जो मादी है। शफकत भाई दोनों की क्या एज है? ये 4 to 4.5 महीने दे। 4 4.5 महीने मादी की उम्र है। तो नार की उम्र कितनी है? 5 महीने 5 माह का ये नार है। शफकत भाई इन दोनों की क्या डिटेल का है, फाइनल बताएं जरा। अच्छा फाइनल रेट बताना है शफकत भाई। फाइनल ये जोड़े का 46,000 करांगे। नहीं शफकत भाई मादी छोटी है और नार जो है ब्लैक चीने में है। नार वे कितना प्यारा नार माशाल्लाह मोटा है, ठीक है, लेकिन रेट ज्यादा। फाइनल बात करें। फाइनल आपा कानो है 43,000। बिल्कुल आखिरी गाल कर दे। आखिरी गाल फाइनल 42,000 बिल्कुल लास्ट कर दे, कहीं तो घाट बैक रुपये नहीं करना। ये भाई पूरा 40 है, 40,000 हो जाएगा इस जोड़ी का, ठीक है। ये नंबर 5 पे जोड़ी है, चेक कर लें, क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है। बाकी सिंगल की जो अपडेट है वो शफकत भाई व्हाट्सएप पे दे देंगे। 40,000 की जोड़ी जी। शफकत भाई नंबर 6 पे जोड़ी है। नंबर 6 पे एक नार है एक मादी है। नार कौन? नार ब्लैक चीने वाला है, ये वाला नर है ब्लैक चीने वाला, और ये वाली फीमेल है। अच्छा शफकत भाई दोनों की नर की क्या एज है और मादी की क्या एज है? नर 3.5 महीने का 4.5 महीने की मादी है। नर 3.5 माह का है और ये जो मादी है ये 4.5 माह की है, 1 मंथ का फर्क है। शफकत भाई जोड़ी की क्या प्राइस कर रहे हैं? जोड़ी की 46,000। नहीं फाइनल की बात करें, ज्यादा है। फाइनल चलो पूरा 42 बिल्कुल आखिरी कर दे शफकत भाई। भाई पूरा 40 बिल्कुल लास्ट कर दे, लास्ट आएगा पूरा 40। शफकत भाई ये काल थे बिल्कुल करांगे। कितनी हो जाएगी? अच्छा फाइनल कितना हो जाएगा? फाइनल 40,000। 40,000 फाइनल हो जाएगा, ठीक है। अगली जोड़ी लाया जी शफकत भाई। फिर नार मादी जोड़ा नंबर 7 पे जोड़ी। नंबर 7 पे ये ब्राउन चीने में जो है ये नर है। फेस थोड़ा इधर करे नर का, ये नर है और ये जो नागरे में है ये मादी है। शफकत भाई दोनों की क्या एज है? 4 तो उत्ते है 4.5 महीने दे। 4.5 4.25 महीने इनकी एज। शफकत भाई फाइनल क्या रेट हो जाएगा? जोड़ी का 55,000। नहीं ज्यादा है, फाइनल का। जोड़ी बड़ी प्यारी है, देखो चेक करो। जोड़ी माशाल्लाह चेक कर रहे हैं, प्यारी है, खूबसूरत है, लेकिन फाइनल रेट दे 52,000। बिल्कुल आखिरी गल कर, बिल्कुल लास्ट कर, कहीं तो घाटे के रुपये ही नहीं होना। भाई 48,000 रुपए जोड़ी। शफकत भाई 4.5 महीने उम्र है, फाइनल गल कर। भाई 46,000 कर लवांगे हैं। 46,000 बिल्कुल आखिरी कर, कहीं तो घाटे के रुपये नहीं करना। पूरा 45,000। शफकत भाई काल पे कितनी मोहब्बत हो जाएगी? बिल्कुल करांगे। कितनी हो जाएगी? बिल्कुल 1,500 दिन 1,500 निकाल। अच्छा कर दे फाइनल, कहीं तो घाटे के रुपये नहीं होना। 44,000 रुपये फाइनल हो जाएगा दोनों का, ठीक है। अगली जोड़ी लाया जी शफकत भाई। नंबर 8 पे जोड़ी है, ठीक है। नंबर 8 पे है नर और मादी की लास्ट जोड़ी है। इसके बाद जो है ना दोनों फीमेल्स होंगी। ये नागरी में आपको नज़र आ रहा है, ब्लैक दारी में ये नर है
और ये जो नागरे डिब्बे में है ये मादी है। शफकत भाई दोनों की क्या एज है? 5 महीने के जानवर है। 5 माह इनकी एज है। शफकत भाई फाइनल क्या हो जाएगा दोनों का? जोड़े का 52,000 रुपए। नहीं बहुत हाई लेवल द रेट करते। फाइनल बड़े गल प्यारे हैं शफकत भाई फाइनल बगाल कर 50,000 रुपए। बिल्कुल आखिरी पूरा 48,000 बिल्कुल लास्ट पूरा 45,000 बिल्कुल आखिरी कर दे। कहीं तो घाटे कर पाइए 45,000 शफकत भैया, कहीं तो घाट में कर पाइए नहीं जानवर करना। शेब भाई बड़े प्यारे हैं, चेक कर। कितना पूरा 44,000 44 कर देते शेब भाई, तू की याद करेगा। 44,000 की हो जाएगी माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत और प्यारी जोड़ी है। तो ये 44,000 में आप ले सकते हैं। अगली जोड़ी लेकर आए लास्ट। जी शफकत भाई ये लास्ट पे जोड़ी है और दोनों मादियाँ हैं। ठीक है, एक नागरे में माशाल्लाह। ये चेक कर लें, ये चीज़ें चेक कर लें। अच्छा शफकत भाई दोनों की क्या एज है? एक 6 माह की, एक 7 माह की। एक 6 माह की है, ये वाली 7 माह की है और ये वाली 6 माह की है। तो शफकत भाई दोनों की क्या डिमांड कर रहे हैं? छोड़ दें दोनों को छोड़ दें। जोड़ी का 65,000 है 65,000 ज़्यादा नहीं। जोड़ी बड़ी प्यारी है। शफकत भाई फाइनल बात करें। फाइनल पूरा 60 का बिल्कुल आखिरी कर दे। जोड़ी तो माशाल्लाह चेक करो, जोड़ी माशाल्लाह खूबसूरत है। फाइनल कर दे। फाइनल 56,000 बिल्कुल आखिरी शफकत भैया कर दे। इस तो घाटे के रुपये ये नहीं करना। 55,000 शफकत भाई 55 तक गई आखे फाइनल कर रहा। इस तो घाटे के रुपये ये नहीं होना। 53,000 बिल्कुल लास्ट कर दे। इस तो घाट में कर पाइए। शफकत भाई काल ते कितनी हो जैसी? काम नहीं होंगे 50,000 की जोड़ी हो जैसी। ठीक चला सारे कार्ड पैकेज दे। ये 50,000 की जोड़ी हो जाएगी माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत हैं, क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है। तो अभी इंशाल्लाह लास्ट पे जो है ना पैकेज दे रहे हैं, तो वीडियो पूरी देखनी है। इंशाल्लाह ताला पैकेज होगा लास्ट पे। तेज ये माशाल्लाह लास्ट पे जो है ना पूरी लाट आपके सामने है। बहुत खूबसूरत रेवड़ है और प्योरिटी क्वालिटी दोस्तों को मैंने 1 बाय 1 भी दिखा दी है। तो अभी लास्ट पे जो है ना 18 जानवरों का पैकेज होगा। शफकत भाई जानवरों में यहाँ स्क्रीन में आए ज़रा। अच्छा शफकत भाई जोड़ी जोड़ी का आपने रेट दिया, आपको याद है ना? जो रेट दिया आपको याद है? बिल्कुल याद है। अच्छा शफकत भाई अगर कोई भी आपसे पूरे 18 जानवर लेता है, ये 18 जानवर हैं, 10 मादियाँ और 8 नार हैं, तो शफकत भाई क्या रेट होगा फाइनल जोड़ी का? फाइनल 24,000 नहीं शफकत भाई फाइनल जानवर बड़े प्यारे। 18 के 18 एक भाई ने लेने हैं और उसको डिस्काउंट होना चाहिए। स्पेशल डिस्काउंट स्पेशल भाई शफकत भाई स्पेशल डिस्काउंट दें। स्पेशल बिल्कुल आखिरी डिस्काउंट दे। 22,500 बिल्कुल आखिरी डिस्काउंट दे। शफकत भाई ज्यादा फाइनल गाल कर। जानवर तो शेब भाई चेक शफकत भाई चेक करवा दिए हैं, तसल्ली से चेक करवा दिए। बिल्कुल फाइनल गाल कर दे। फाइनल 22,000 बिल्कुल आखिरी गाल कर दे। आखिरी गाल आखिरी फाइनल 21,000 नहीं शफकत भाई फाइनल गाल कर। जानवर कट्ठी लाट चकेगा ना तो पूरा 21,000 लावा। नहीं शफकत भाई पूरी लाट चुकनी तो स्पेशल पैकेज दे। तो आखिरी पैकेज दिता मेरा खाली की दिता है आखिरी सिंगल दा पैकेज। वो छोटे आने सारे मेरे से बड़े वेट में पा दिते नहीं तो बस आखिरी गल कर दे। कहीं तो घाटे कर पाई यही कोई नहीं। 20,500 शेब भाई तू की याद नहीं 500 नाल कोई फर्क नहीं पड़े। चला जरा चला के चेक करवा। 20,500 रुपया 20,500 दिता है लेकिन फाइनल रेट दिया कहीं तो घाट में कर पाइए शफकत भाई। अब मैं नहीं करना। ये माशाल्लाह रेवड़ चेक कर लें, आपके सामने लाट है, खूबसूरत लाट है, क्वालिटी प्योरिटी वाली लाट है। कोट फार्मिंग शुरू करने के लिए जो भाई लाट लेगा कॉस्ट कम है और इंशाल्लाह प्रॉफिट ज़्यादा होगा। पहले वाली लाट सेल हो गई थी। बिल्कुल बच्चियां वाला रेट है शेब भाई। अच्छा शफकत भैया कहीं तो घाट में कर पाइए नहीं करना। 20,500 है 20,500 कसम तोड़ दे। कसम तोड़ दे शफकत भाई। शफकत भाई 20 पूरा कर दे 60 खत्म कर दे। जानवर चेक कर। जानवर माशाल्लाह खूबसूरत ने, उम्र दे लिहाज नाल भी वड्डे ने। ठीक है लेकिन रेट पहले कॉल करेगा इंशाल्लाह उन दिन आपा कर लवांगे कमी। कितनी कार ले जो ही बन सर सकी तामी दस देगा। इस तो घाट में कर पाइए ही नहीं करना। पूरा 20,000 शेब भाई। पूरा 20,000 रुपये बिल्कुल सस्ता माकूल पैकेज। मेरी एडवाइस मनोगे तो इंशाल्लाह बड़ा घाट रेट है, अच्छा लाट मिलेगी। तो शफकत भाई से आपने रब्ता करना है। तो शफकत भाई का कॉल व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे भी चल रहा होगा और एक दफ़ा दोबारा रिपीट कर देते हैं। लोकेशन शफकत भाई की साहिवाल है, आरी वाला रोड 101 साहिवाल। तो हर बार की तरह इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि इस बार भी शफकत भाई की पूरी लाट सेल होगी। पहली कॉल पे ही सेल होगी और पहले दिन ही सेल होगी। तो शफकत भाई एक दफ़ा दोबारा अपना नंबर बता दें। 0311 0311 69 69 62 62
101 111 कॉल व्हाट्सएप नंबर है। तो शफकत भाई से आप रब्ता कर सकते हैं इधर आके तसल्ली से। नसीब होएगा जेड़ा सब तो पहले कॉल करेगा इंशाल्लाह ए इंशाल्लाह। वाले जानवर यकीन का बच्चे विकदे हैं महीने महीने दे। ठीक हो गया। तो इस वीडियो के साथ हमें इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।